हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हमारे पास ये आया एयरबोड्स। तो दोस्तों आज आपको इसको ठीक करना सिखाएंगे कि हम इसको कैसे बिना खोले ठीक कर सकते हैं, और खोल के भी दिखाएंगे कि इसको हम खोल के भी कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसमें कोई भी सामान नहीं डालेंगे, बिना सामान डाले इसको ठीक करके दिखाएंगे दोस्तों। तो इसको खोल लेंगे, दिखाएंगे कि इसको कैसे खोल सकते हैं। वीडियो कंप्लीट देखना, तभी आपको पता सकता है। आप इस वीडियो को देख के आप घर पे भी अपने एयरबोड्स को ठीक कर सकते हैं। तो करते हैं दोस्तों इसको ठीक। तो जैसे कि आपको दिख रहा है, इस पर काफ़ी सारी धूल मिट्टी लगी हुई है। तो इसको बुरश लेंगे, बुरश से इसको अच्छी तरह रगड़ेंगे, रगड़ के इसको साफ़ करेंगे तो आपको दिखेगा जो कि इस पर काफ़ी धूल मिट्टी जमा हो चुकी है, मैल जम चुकी है, वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, बिल्कुल चमकदार बन जाएगा। तो ऐसे ही जैसे जैसे इसके सुराख दिख रहे हैं आपको, सभी पे आपको बुरश मारना है। बुरश से क्या होगा कि जो भी इसके अंदर डस्ट होगी, जो भी मैल जम गया होगा, वो बुरश से क्या है साफ़ हो जाएगा। जो इसके अंदर छोटे छोटे छेद दिए गए हैं वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। तो जिससे कि आपकी आवाज़ है बिल्कुल साफ़ आएगी, क्योंकि इससे क्या होता है कि ये डस्ट वगैरह जाने के कारण इसमें काफ़ी मैल चली जाती है, धूल चली जाती है, और बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आएगी, बिल्कुल कम आवाज़ आएगी। तो उसको हम ऐसे बुरश से बाहर से ही इसको साफ़ करके आवाज़ हम अपनी बढ़ा सकते हैं इसकी एयरबोड्स की। तो आप किसी भी एयरबोड्स की अगर आपकी आवाज़ कम आ रही है, थोड़ी थोड़ी आवाज़ सुनती है, तो आप ये ट्रिक करके देखना। इससे क्या होगा कि आपकी आवाज़ सही हो जाएगी, इसकी बिल्कुल बढ़िया आवाज़ आएगी, कम नहीं आएगी, ज़्यादा आएगी। तो देखिए जैसे कि अब दिख रहा है आपको ये कितना मैंने इसको साफ़ कर दिया है। और ये दूसरी वाली दिख रही है आपको, बिल्कुल काली काली दिख रही होगी, क्योंकि इस पर ये निशान आ चुके हैं कार्बन के मैल लगने के। तो इसको भी ऐसे ही साफ़ कर लेंगे बुरश वगैरह मार के। अगर वो से प्रॉब्लम हमारी ठीक हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम ना ठीक हो तो क्या करेंगे कि इसको खोल लेंगे, खोल के दिखाते हैं आपको कैसे खोल सकते हैं। जैसे कि ये अपना दिया गया, इसके अंदर एक छोटी सी लाइन दी गई है, तो इससे थोड़ा बहुत जोर लगा के देखेंगे। अगर ये थोड़ी बहुत उठेगी ठीक है, नहीं तो लिक्विड आता है, कोई भी लिक्विड डाल के खोल सकते हैं, या कोई भी ओपनर वगैरह ले लीजिएगा, या ब्लेड ले लीजिएगा, ब्लेड से भी निकल जाएगा। तो जैसे कि हमने इस पर थोड़ा लिक्विड डाला है, लिक्विड डालने से क्या होगा, जिसके अंदर थोड़ी बहुत गम लगी होगी वो थोड़ी सी अलग हो जाएगी, जिससे कि इसको फिर खोलने में आसानी होती है। तो जैसे कि अभी दिख रहा है, हमने यहाँ से ब्लेड से यहाँ पे कट लगा लेंगे हल्का सा। तो यहाँ से देखते हैं नाखून डाल के खुलती है नहीं खुलती। तो देखिए दोस्तों, अब इसको यहाँ से दबा के प्रेस करके देखते हैं। देखिए दबाते इसमें आपको गैप दिख रहा है, यहाँ पे कोई भी ओपनर डालना, या जैसे कि नाखून वगैरह डालेंगे। नाखून से क्या होगा कि इसके लॉक वगैरह हो गए वो अलग हो जाएंगे, और चारों तरफ घुमा देंगे, जिससे कि आराम से खुल जाएगा, जैसे कि ये खुल चुका है। तो देखिए दोस्तों, इसको आगे दिखाते हैं आपको, आगे हम इसको कैसे साफ़ कर सकते हैं। तो ये इसका ब्लैक दिख रहा है जो आपको, इसका ये स्पीकर दिया गया है, तो इसको चिमटी से निकाल लेंगे या ओपनर से, तो ये बिल्कुल आराम से बाहर आ जाएगा। क्योंकि जो ये ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, इसके अंदर ये स्पीकर फिक्स हो चुका है, जिससे कि इसमें बेस बन के अच्छी आवाज़ आती है। और इसको पे जाली लगी है, तो हमें ये जाली साफ़ करनी है। जाली पे आपको दिख रहा है कितनी धूल मिट्टी गई हुई है, मैल वगैरह जमने के कारण इस पर परत से जम जाती है, जिससे कि आवाज़ सही तरह बाहर नहीं आती, और आवाज़ बाहर नहीं आएगी तो तभी हमें कम सुनती है। तो इस जाली को साफ़ करेंगे, और जो कि इसका स्पीकर है इस पर भी देख लेंगे, धूल मिट्टी होगी इस पर भी जमा होगा तो कुछ, उसको भी साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद ये सही तरह बढ़िया काम करेगा फिर। तो इसको करते हैं साफ़, दिखाते हैं आपको। साफ़ करने के बाद ये हमारी जाली है जो इसके ऊपर जाली लगी हुई थी, ये कितनी साफ़ होगी। तो इसको ब्रश से साफ़ कर लेंगे। अगर ब्रश से साफ़ ना हो तो देखिए ब्रश से साफ़ नहीं हुई, ये इस पर जम चुका है, तो थोड़ा लिक्विड डालेंगे। लिक्विड डालते देखिए इसके अंदर के जो सुराख है वो खुल चुके हैं, और अब ब्रश से अच्छी तरह साफ़ कर देंगे, अच्छी तरह रगड़ेंगे, जिससे कि बिल्कुल चमकदार बन जाएगी, साफ़ सुथरी दिखेगी। दूसरी साइड से भी इसको ऐसे ही साफ़ कर देंगे। तो देख लेंगे इसके अंदर कोई भी सुराख वगैरह बंद ना हो, सारे खुलने चाहिए, तभी हमारे को इसकी आवाज़ अच्छी सुनेगी। तो देखिए अब ये बिल्कुल खाली हो चुकी है अंदर से, जाली बिल्कुल साफ़ सुथरी दिख रही है आपको। तो दोस्तों कमेंट करना अगर आपको वीडियो पसंद आए तो, और वीडियो को लाइक करना दोस्तों। तो अब देखिए इसको करते हैं फिट, जैसे हमने को खोला था इसको वैसे फिट कर लेंगे। तो जैसे कि जाली वगैरह इसको भी लगा लेंगे, ये लगाएंगे तो क्या होगा कि अंदर धूल मिट्टी जाएगी, मैल वगैरह नहीं जाएगी। तो इसको करते हैं फिट। तो देखिए दोस्तों, जो कि इसका ये ढक्कन है, इसमें काफ़ी धूल वगैरह लगी हुई है, तो इसको भी ब्रश से साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह रगड़ के। तो ये देखिए साफ़ हो चुका है, चमकदार। और इसकी जो ये वाली जाली थी ये भी बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, इसके सारे अंदर के छेद के साफ़ दिख रहे हैं। तो इसको भी और अच्छी तरह साफ़ करके इसको कर देंगे फिट। तो देखिए जो कि ये जाली है कितनी ख़राब दिख रही है आपको। तो इसको भी हम खोल लेंगे वैसे ही जैसे हमने पहले वाले को खोला था, जो कि हमने खोल लिया। तो अब इसकी ये जाली देखिए दिखा रहा हूँ मैं आपको, इसमें भी कितनी मैल जम चुकी है। तो इसको भी ऐसे साफ़ कर देंगे जैसे हमने पहले वाली जाली को साफ़ किया था, लिक्विड वगैरह डाल के। लिक्विड से क्या होगा, जो इसके अंदर मैल वगैरह जमी होगी वो सही तरह निकल जाती है। तो इसको अच्छी तरह रगड़ देंगे ब्रश से। रगड़ने देखिए आपको दिखाता हूँ मैं जाली कितनी साफ़ होगी है। तो इसके आर पार बिल्कुल सही दिख रहा है, तो आर पार दिख रहा है इसके अंदर। तो अब इसको ऐसे फिट करेंगे, दिखाते हैं आपको। जाली यहाँ पर लगा लेंगे देखिए,
जाली हमने लगा ली है और ये इसका जो स्पीकर दिया गया है इसके अंदर डाल देंगे। तो इसमें जैसे निकाला तो वैसे फिट हो जाएगा। तो अब इसको लगा लेंगे इसके ऊपर, जैसे इसके अंदर लॉक सिस्टम दिया गया उसके हिसाब से देख लेंगे और इसको ऐसे देख के सेटिंग में करके बराबर इसको दबा देंगे, दबाते ही बंद हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों हमारा कितना ईजी है ये एयरपोर्ट्स ठीक करना। हमने इसको बिल्कुल ठीक कर दिया है और हमने इसको चेक भी कर लिया, आवाज़ अच्छी आ रही है। तो जैसे नई की आवाज़ होती है वैसे इसकी आवाज़ हो चुकी है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है दोस्तों कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी, आपको क्या मिला इससे सीखने से, आप इसको ठीक कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। अगर ठीक नहीं कर सकते तो दोस्तों अगर आपके पास ये एयरपोर्ट्स हो तो आप क्या करना, उसको ब्रश से एक बार साफ़ करके देखना। अगर उसकी आवाज़ कम आ रही है तो देखना, चेक करना मैल वगैरह जमी है कि नहीं उसके ऊपर। अगर मैल जमी होगी तो ब्रश से साफ़ करना दोस्तों, तो आपको पता लग जाएगा उसकी आवाज़ तेज़ होगी नहीं होगी। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कल को दोस्तों।